हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। चलिए आज हम बताने वाले हैं कि आसूस मैक्स प्रो M1 है। ठीक है, हम लोग का हाथ में एक तो सेट आया है। इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसमें हाफ शॉर्टिंग का प्रॉब्लम है। ठीक है, इसे हम लोग चेक करके बताते हैं मल्टीमीटर में। इसमें हाफ शॉर्टेज का प्रॉब्लम है। ठीक है, देखिए इस तरफ तो रीडिंग ठीक आ रहा है। ठीक है, लेकिन जैसे हम लोग घुमा के लगाएंगे, देखिए मोबाइल हम लोग का हाफ शॉर्टेज है। ठीक है, कस्टमर का कहना कि ये मोबाइल चलते चलते ऑटोमेटिक अपने आप बंद हो गया। ठीक है, चलिए हम लोग किस तरह से इसका हाफ शॉर्टिंग निकालेंगे देखते हैं। पहले हम लोग को तो पीसीबी को निकाल लेना है। ठीक है, निकालने के बाद हम लोग को क्या करना है, एक बैटरी लेना है। ठीक है, पावर बैंक का बैटरी, इसमें चार्ज रहना चाहिए। ठीक है, चार्ज ले लेने के बाद इसको हम लोग इसमें जोड़ देंगे। ठीक है, ये जो लाल वाला है इसको हम लोग वोल्टेज पे जोड़ेंगे। मैंने वाला ऐसे ही रहेगा। ठीक है, हम लोग देखेंगे कि कहाँ पे शॉर्टिंग है, कहाँ पे हम लोग का हीट हो रहा है। ठीक है, इस तरह से हम लोग सटाएंगे ग्राउंड में। इस साइड से थोड़ा हीटिंग समझ में आ रहा है हल्का हल्का। ये जो आईसी तो है इसमें हीटिंग हो रहा है। ठीक है, ये जो आईसी है ना, इसमें हम लोग का हीट हो रहा है। ठीक है, सेट बोल रहा है अपने आप चलते चलते ऑफ हो गया था। ये वाला आईसी में हम लोग का हीट हो रहा है। चलिए इस आईसी को पहले हम लोग निकाल के चेक करते हैं कि हम लोग का शॉर्ट जो है वो रिमूव होता है कि नहीं है। ठीक है,
जो आईसी है हमने इसको निकाल दिया, ठीक है। चलिए अब हम लोग चेक करते हैं इसका शॉर्टिंग जो है वो रिमूव हुआ कि नहीं। इसको थोड़ा ठंडा कर लेंगे। ये मोबाइल पे कोई हीट उट मारा है, किसी को दिया है शायद काम करने के लिए। चलिए आप लोगों को दिखा देता हूँ मल्टीमीटर में। ठीक है, ग्राउंड पे रख के यहाँ प्लस पे रहेंगे हैं। इस तरफ तो ठीक है हम लोग का रीडिंग, आप घुमा के लगाते हैं। चलिए हम लोग का जो शॉर्ट था वो पूरी रिमूव हो गया, ठीक है। कुछ भी शॉर्ट नहीं है, एकदम 1% भी शॉर्ट नहीं है। जो हाफ शॉर्टिंग का प्रॉब्लम था वो पूरी रिमूव हो गया। इसके बाद हम लोग को क्या करना है, इस सेम आईसी अगर मार्केट में मिलता है तो ख़रीद के लगा सकते हैं आप लोग, या तो मेरे पास तो एक तो दूसरा बोर्ड है, ठीक है, आसूस का ये है मैक्स प्रो M1 का। ये आईसी हम लोग खोल के उसमें लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग चेक करके देखेंगे कि सेट ऑन हो रहा कि नहीं, ठीक है। ये शायद AC DC कन्वर्टर आईसी है, ठीक है, DC कन्वर्टर आईसी है। इसको हम लोग क्या करेंगे, चेंज करेंगे, ठीक है। इसको चेंज करके इसमें लगा के देखेंगे क्या हो रहा है। आईसी खोलते समय ध्यान रखें कि नोच पॉइंट किधर है, ठीक है, नहीं तो मोबाइल पूरी तरह से ख़राब हो सकता है आप लोगों को। इस तरह का एक तो हिला के एक बार देख ले, ठीक है, अपने आप वो बैठ जाएगा। चलिए हम लोग का आईसी जो है वो प्रॉपर्ली बैठ गया, ठीक है। थोड़ा ठंडा कर लेते हैं। चलिए आईसी हम लोग का बैठ गया प्रॉपर्ली। अब हम लोग चेक करके देखते हैं कि वर्क करता है कि नहीं करता, ठीक है। इसमें हम लोग मोबाइल में लगाएंगे पीसीबी को।
के एक बार शॉर्टिंग चेक कर लेंगे पहले हम लोग, इसमें शॉर्टिंग वाला जो प्रॉब्लम था वो है अभी भी या नहीं है। ठीक है, देख सकते हैं आप शॉर्टिंग इसमें प्रॉब्लम और नहीं है। ठीक है, इस तरफ से ठीक रीडिंग आ रहा है, एकदम ओके है। ठीक है, सेट एकदम हम लोग का जो है ओके हो गया है। ये अपने आप चलते चलते बंद हो गया था, सेट अपने आप प्रॉब्लम हुआ था। कस्टमर का कहना है कि अपने आप बंद हो गया था मोबाइल। चलिए इसको हम लोग लगा लिए। आप चलिए देखते हैं सेट ऑन होता है कि नहीं हम लोग का। ठीक है, चलिए हम लोग का जो मोबाइल था वो प्रॉपरली ऑन हो गया। ठीक है, देख सकते हैं आप लोग। और हीट भी नहीं है कुछ, और हम लोग का जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया। ठीक है, प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी हेल्प मिलता है तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों।